IIT गांधीनगर की ये पीछे वाली साइकिल अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे कि इसका पीछे का चक्का फ्री है और इस कारण से आप बड़ी ही ज़बरदस्त तरकीब कर सकते हैं। हर पत्थर के एक पहिया एक तरफ से और दूसरा पहिया दूसरी तरफ से जाना है ना, आपके लिए इसके करने के लिए दिमाग की समझ, साइंस और स्किल तीनों की आवश्यकता है। जुड़े रहिए CCL से हर रविवार 4 से 5 यूट्यूब पर।